हेलो दोस्तों, ये गोदरेज कंपनी का माइक्रोवेव ओवन है। ये एकदम डेथ कंडीशन में है। मैंने इसे पावर से कनेक्ट करके रखा है, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए डिस्प्ले नहीं है। जब ये ऑन होगा तब इस चेम्बर में भी लाइट दिखाई देगा। मेरे चैनल दीप मल्टीटेक में आप सभी दोस्तों को स्वागत है। दोस्तों, इसे खोल के अब मैं रिपेयरिंग करने वाला हूँ। आप लोग मेरे साथ रहिए और वीडियो को देखते रहिए। ZME 720 CP1PM यही है इसका मॉडल नंबर। ये माइक्रोवेव गोदरेज कंपनी का है, 20 लीटर का। तो चलिए दोस्तों, इसका कवर खोल के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे ओपन कर लिया है। इसे मैग्नेट्रॉन कहते हैं। और ये देखिए, एक ट्रांसफार्मर है। ये बहुत ही हाई वोल्टेज का ट्रांसफार्मर है। और ये है इसका कैपेसिटर। और ये है इसका मेन पीसीबी। और ये पीसीबी में एक एसएमपीएस पावर सप्लाई भी है। और यहाँ पे देखिए दो हीटर लैंप दिए हुए हैं। और इसे कूल रखने के लिए एक फैन भी दिया गया है। और यहाँ पे दो थर्मिस्टर भी दिया गया है। ये थर्मिस्टर हीट सेंसर के काम करते हैं। इस पीसीबी की तरफ मैं बाद में आऊँगा। सबसे पहले मुझे देखना है इसमें एसी सप्लाई आ रहा है कि नहीं। अगर इसका एसी इनपुट ठीक रहा तो बाद में इसका पीसीबी खोल के इसके एसएमपीएस को देखना है। तो चलिए इसका एसी सप्लाई का सोर्स जहाँ पर है वहाँ से देखते हैं। ये देखिए एसी इनपुट बोर्ड। यहाँ पर देखिए एसी सप्लाई वोल्टेज इन हो रहे हैं। अब इसका यहाँ पर एक फ्यूज है, उसे भी देखना है उसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे भी इसका फ्यूज ठीक है, फ्यूज पे भी वोल्टेज है। यहाँ पे भी एसी सप्लाई ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो कनेक्टर हैं। यहाँ से ही फेज और न्यूट्रल मेन पीसीबी में आ जाते हैं। ये देखिए ब्लैक और व्हाइट वायर से सप्लाई इन हो रहे हैं। यहाँ पे देखिए न्यूट्रल और फेस के लिए दो अलग अलग रिले हैं। इस एसएमपीएस में भी वही से सप्लाई आते हैं। और जहाँ जहाँ पर एसी सप्लाई की ज़रूरत है वहाँ पे यहीं से भेजा गया है एसी सप्लाई को। सबसे पहले यहाँ पे एक पत्ता है, उसे खोल लेना है क्योंकि ये पत्ता टूट सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को देखते देखते लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो को लाइक देने से हमारा हौसला बढ़ते हैं। और दोस्तों, वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा क्योंकि कोई भी इम्पोर्टेंट जानकारी आपको मिस हो सकती है। दोस्तों, इसमें डेथ का जो समस्याएं होते हैं वो मेनली एसएमपीएस पावर सप्लाई से ही होते हैं। शायद इसका पावर सप्लाई में पावर नहीं बन रहे हैं, इसलिए ये डेथ है। इसका ये बोर्ड निकलने के बाद ही पता चलेगा इसका कहाँ पर क्या प्रॉब्लम हुआ है।
इसका जो कनेक्शन वगैरह है वो खोल लेना है यहाँ से। दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल में नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आगे मेरे चैनल में ऐसे वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसके लिए मेरे वीडियो के नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उसे प्रेस करना और उसे प्रेस करते ही आपको एक घंटी नज़र आएगा। उस घंटी को टच करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करके रखना। इसके बाद मेरे चैनल में जितना भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहला आपको मिलेगा। यही है वो एसएमपीएस पावर सेक्शन। दोस्तों, इसका जो एसएमपीएस ट्रांसफार्मर है उसमें सप्लाई वोल्टेज आ रहा है कि नहीं वो पहले चेक कर लेना है। यहाँ पे देखिए कोई भी वोल्टेज दिखाई नहीं दे रहे हैं। अब देखना है एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में सप्लाई क्यों नहीं आ रहा है। यहाँ पे दो रीले देख रहे हैं, इसका एक एक पिन में न्यूट्रल और फेज आएगा, और ये जो कनेक्टर देख रहे हैं यहीं पे उसका एसी सप्लाई आएगा। अब सबसे पहले देखना है रिले में एसी सप्लाई आ रहा है कि नहीं। यही दो पोल है जिसमें न्यूट्रल और फेज आएगा। मल्टीमीटर को एसी रेंज पे रखना है और यहाँ पे देखिए एसी फेज और न्यूट्रल यहाँ पे आ रहे हैं। 216 वोल्ट दिखा रहा है। अब यहाँ पे दो फिल्टर कैपेसिटर है, उसमें वोल्टेज चेक कर लेना है डीसी वोल्ट आ रहा है कि नहीं। अब देखिए यहाँ पे जो मेन फिल्टर है उसमें सप्लाई नहीं आ रहे हैं, और यहाँ पे और एक फिल्टर कैपेसिटर है। यहाँ पे देखिए 309 वोल्ट दिखा रहा है, लेकिन वो कैपेसिटर और ये एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में सप्लाई वोल्टेज क्यों नहीं है वो अब मुझे देखना है। दोस्तों, यहाँ पे एक मजे की बात देखिए। यहाँ पे देखिए पीसीबी में एसएमपीएस ट्रांसफार्मर का कॉइल का सिंबल दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए प्राइमरी में एक कॉइल दिखा रहा है और सेकेंडरी में देखिए एक है 5 वोल्ट का कॉइल और एक है 12 वोल्ट का कॉइल। लेकिन दोस्तों सभी ये जानते हैं एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में प्राइमरी में दो कॉइल होते हैं और सेकेंडरी में जितना अलग अलग वोल्टेज निकलेगा उसके हिसाब से उतना कॉइल होते हैं। जैसे कि यहाँ पे दो वोल्टेज निकल रहे हैं, 5 वोल्ट और 12 वोल्ट, इसके लिए दो कॉइल यूज किए गए हैं। और प्राइमरी में जो दो कॉइल होते हैं, एक में पॉजिटिव सप्लाई होते हैं और एक कॉइल में नेगेटिव सप्लाई दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे अलग बात है, यहाँ पे एक ही कॉइल दिया हुआ है। ये देखिए एक कॉइल का कंटिन्यूटी दिखा रहा है। अब देखिए इधर कोई भी कॉइल शो नहीं कर रहे हैं। शायद आपको यकीन नहीं हो रहे हैं, इसलिए मैं इसे खोल के आप लोगों को दिखाता हूँ। इधर भी देखिए कॉइल का सिंबल दिया हुआ है। इधर देखिए दो कॉइल और प्राइमरी में एक ही कॉइल का सिंबल है। ये देखिए प्राइमरी में एक ही कॉइल है। अच्छी तरह से देखिए प्राइमरी में एक ही कॉइल है और सेकेंडरी में देखिए दो कॉइल दिख रहा है।
और ये है इसका पावर आईसी। इसका पावर आईसी का नंबर है LNK364PN। अब फिर से मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे रखना है। अब इधर देखना है एक कैपेसिटर में सप्लाई वोल्टेज आ रहे हैं और दूसरे में क्यों नहीं। शायद ये दो फिल्टर कैपेसिटर डायरेक्ट पैरेलल में नहीं है। यहाँ पे एक फिल्टर कैपेसिटर है, यहाँ पे देखिए 316 वोल्ट दिखा रहा है, और यहाँ पे एक कैपेसिटर है, इसका नेगेटिव में वोल्टेज नहीं है। यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे कुछ है, ये काट चुके हैं इसलिए यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे देखना है क्या है जिसमें से सप्लाई नहीं आ रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव वोल्टेज मिसिंग है आईसी में, और इस ट्रांसफार्मर में कोई भी नेगेटिव वोल्ट नहीं आएगा, इसलिए इसके ट्रांसफार्मर में नेगेटिव और पॉजिटिव वोल्ट नहीं मिल रहे थे। यहाँ पे देखिए एक कॉइल है, इस कॉइल से दूसरा कंडेंसर में नेगेटिव सप्लाई जाते हैं, और यही नेगेटिव सप्लाई आईसी में भी जाते हैं। इसे यहाँ पर एक प्रोटेक्शन फ्यूज की तरह यूज़ किए गए हैं। यहाँ से इसको बदलना है क्योंकि ये काट चुके हैं, इसे बदलना पड़ेगा। ये देखिए 2.2 का हाफ वाट का कॉइल है ये। फिलहाल मेरे पास ये कॉइल नहीं है, इसके जगह पर मैं एक 2.2 ओम्स रेजिस्टेंस हाफ वाट का यहाँ पर लगाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, मेरे पावर सप्लाई रेडी हो गए हैं। आपको इसका बीप सुनाई दे रहे हैं और डिस्प्ले भी दिखाई दे रहे हैं। अब इस पीसीबी को सेट करने के बाद आपको फाइनल टेस्टिंग दिखाना है। दोस्तों मेरे चैनल में आपको ऐसे बहुत सारे रिपेयरिंग वीडियो मिलेगा। वो वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको एक वीडियो ऑप्शन दिखाई देगा, उसे क्लिक करना, बहुत सारे वीडियो आपको मिलेगा। और मेरे चैनल के जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर भी आप जाकर देख सकते हैं ऐसा वीडियो। दोस्तों ये जो पत्ते हैं इसे अच्छी तरह से लगाना, वरना कोई भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, क्योंकि इस पत्ते से फ्रंट पैनल का जितना भी स्विच है उसमें यह से प्रोग्रामिंग भेजे जाते हैं। दोस्तों यह का सेटिंग्स एकदम कंप्लीट है, आप इसे पावर दे के देखना है। दोस्तों इसमें मैंने पावर दे दिए हैं, आप डिस्प्ले देख रहे हैं। अब इसे स्टार्ट किए हैं, ये देखिए इसके अंदर आपको लाइट्स दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों ये जो पैनल है इसमें ग्रिल, कॉम्बी, माइक्रो ऐसे बहुत सारे स्विच है, और टाइमिंग वगैरह सेटिंग्स है, और भी बहुत सारे सेटिंग्स यहाँ पे है। इसे सेटिंग्स करके इसे चलाया जाता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए फिर से आप लोगों को थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में।